Darul Arqam. अब दिस इज द ओल्ड पिक्चर ऑफ दार अरकम के वेर हजरत उमर बिन खत्ताब एक्सेप्टेड इस्लाम एंड दिस प्लेस इज क्लोज टू सफा मरवा इसफा व्हेन यू रन टू सफा मरवा सो इज दिस दार अरकम इज क्लोज टू सफा is not that next to Safa but is close to Safa and this is the picture of the Kaaba and this is Safa as is pointed Safa and Marwa and this is Dar-e Arqam so this is the shan of Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala ye Bukhari Sharif se main hawala aapke samne rakhna chahta hu ke jo hadith jo hai wo to taweel hai wo long hai but time mukhtasar sa hai ye kitab Bad'il Khalq आप पढ़ सकते हैं बुखारी शरीफ का जिसमें इस हदीस में जिक्र है हजरत साद बिन अबी वक्कास ग्रेट सहाबी रसूल ही नरेट قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده رسول الله look at हजरत उमर बिन खत्ताब एंड رسول الله says ओ उमर आई टेक द ओथ ऑफ दैट ذات अल्लाह The one who control my life. ما لقيك الشيطان قط سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك کہ جب شیطان کسی رستے سے چلتا ہوا تم سے ملتا ہے او عمر وہ فوراً اپنا رستہ بدل لیتا ہے کہ when which way which path you walk او عمر if شیطان if ابلیس see you he change his direction because he know that Umar bin Khattab is coming so this is the shan of Hazrat Umar bin Khattab even the iblis even the shaitan scared from Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ye shan hai and how he achieved this status from the court of Rasulullah when you make everything about Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so this kind of status you will achieve and alhamdulillah this status only Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu achieved so ye hai shan Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ki phir suratul nisa ayat number 65 where Allah subhanahu wa ta'ala says bismillahir rahmanir rahim fala wa rabb का ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम थुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा कदैता व युसल्लिमू तस्लीमा दैट मीनिंग देन ओ बिलोवड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय योर रब बाय योर लॉर्ड दे शैल नॉट बी मुस्लिम्स दे शैल नॉट बी मुस्लिम अंटिल दे मेक यू जज इन ऑल देयर डिस्प्यूट्स जो आपके फैसले पर खुश ही ना हो दैट पर्सन इज नॉट मुस्लिम द वन हु इज नॉट हैप्पी विद योर डिसीजन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां पर ब्यूटीफुल शायर सेज उमर ने तन से जुदा कर दिया था सर जिसका उमर ने तन से जुदा कर दिया था सर जिसका वो अपना है के पराया वो अपना है के पराया हुजूर जानते हैं तो ये है शान हजरत उमर बिन खत्ताब की दैट ही नेवर पार्डन एनी इंसल्टर ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर आगे चलकर हजरत शान हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु वी कैन अंडरस्टैंड ये कंजुल उमाल मेरे हाथ में है और वॉल्यूम नंबर 11 नरेशन नंबर 32731 अब ये है मुसनद बाजार में भी ये हवाला मौजूद है हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने रवायत की है और हजरत अबू हुरैरा से भी ये हवाला मौजूद है इब्ने असाकिर में भी मौजूद है और ये कंजुल उमाल से मैं आपके सामने ये हवाला पेश करता हूँ उमर इब्नुल खत्ताब यानी हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु सिराज अहलिल जन्ना He is the chiragh. He is the lamp of people of Jannah. He is the lamp. He is the chiragh of Jannah. This is the shan of Hazrat Umar bin Khattab رضی اللہ تعالی عنہ. Phir the other narration number 32,785. یہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے روایت ہے اور ابن اساکر میں بھی یہ حوالہ موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم says من ابغض عمر فقد ابغضنی
whoever hates Umar, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, hates me. And then Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, وَمَنْ أَحَبَّ عُمَرْ فَقَدْ أَحَبَّنِي. And whoever loves Umar loves me. Ab ye hai shan Hazrat Umar, and alhamdulillah, we sitting here, we all are the lover of Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Phir aapka silsila nasab, the silsila nasab of Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Imam Zuhri and Musab bin Abdullah, aap rawayat karte hain ye Mustadrak lil Hakim mein, kitab Maarifat as-Sahaba mein, silsila nasab of Hazrat Umar bin Khattab. Hazrat Umar bin Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurat bin Razah bin Adi bin Kaab bin Lui bin Ghalib bin Fahr. This is the silsila nasab of Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Aur aapki kunyat Yukanna Abu al-Hafs, aapki kunyat hai. And then he became Khalifa after the demise of Hazrat Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. That yawma tuwaffa Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, and that was the day, wa huwa yawmu thulatha'i, that was the day of Tuesday in the month of Jamadi al-Ukhra. And how many days was left to complete the month of Jamadi al-Ukhra? Li thamanin baqayna min Jumad al-Akhira. The 8 days was left to complete the month of Jamadi al-Ukhra. Okay, when Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu became Khalifa, phir aage chal kar the great shan of Hazrat Umar bin Khattab radiyallahu ताला अन्हो, और ये हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास आप रवायत करते हैं फ्रॉम मुस्तदक लिल हाकिम, और यही हवाला सही इब्ने हब्बान में भी है, सुनन इब्ने माजा में भी है, और ये मुस्तदक लिल हाकिम में भी है. हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास अन इब्ने अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा आप रवायत करते हैं फ्रॉम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेज लम्मा अस्लमा उमरु, कि व्हेन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब एक्सेप्टेड इस्लाम, कि जब हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने इस्लाम कबूल किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेज आतानी जिब्रील, देन हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम केम टू मी, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम केम टू मी. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फ़क़ाला क़द इस्तबशरा अहलुस्समाई बि इस्लामी उमरा, के इवन द एंजल्स इन स्काई दे सो हैप्पी व्हेन दे गेट द न्यूज दैट उमर एक्सेप्टेड इस्लाम, के वो आसमानों पर फरिश्ते भी खुशियां मना रहे हैं कि हजरत उमर बिन खत्ताब ने इस्लाम कबूल किया है. और हजरत इमाम हाकिम सेज के सहीहुन, और ये जो हदीस है सही है, ऑथेंटिक है. ये है शान हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो की. इन हवाला जात से मैंने आपके सामने पेश की. या सिटिंग इन द मजलिस ऑफ हजरत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो, ये फजाइल सहाबा से ये मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ. एंड फ्रॉम हेयर वी विल अंडरस्टैंड कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद, और ये फजाइल सहाबा द बुक ऑफ इमाम अहमद बिन हम्बल, हू नरेट हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हो, ग्रेट सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद आप फरमाते हैं, लमजलिसुन वाहिदुन मिन उमरा औसक इंदी मिन अमली सनतिन. आप फरमाते हैं, अकॉर्डिंग टू मी वन मजलिस उमर इज बेटर देन द आमाल ऑफ वन ईयर. कि मेरे नजदीक ग्रेट सहाबी रसूल, अब मोहब्बत देखे सहाबा में एक दूसरे के लिए आपस में, हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद ग्रेट सहाबी रसूल, ही सेज कि मेरे नजदीक हजरत सैयदना उमर की एक मजलिस एक साल के आमाल से बेहतर है. ये है, और अल्हम्दुलिल्लाह वी आर सिटिंग इन द मजलिस, इन द जिक्र, इन द उर्स, इन द शान, इन द एनुअल कॉन्फ्रेंस ऑफ हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु.